वेलकम माय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। तो आज हम रिपेयर करेंगे एक हेडफोन ईयरप्लग। तो इसकी यहाँ से ये लीड भी क्रैक हो चुकी है और यहाँ से स्पीकर भी टूट हो चुका है। आप देख सकते हैं इसकी हालत कितनी बुरी है। तो इसी के साथ हमें यहाँ से इस बार खींचना है इस तरीके से और यहाँ पर लगी हुई वॉट खोलनी है। इसके बाद हमें दो वायर मिलेंगे, नेगेटिव और पॉजिटिव। इन दो वायर्स को हमें एक स्पीकर में कनेक्ट करना है और यहाँ पर अगर आपका स्पीकर खो चुका है तो आप किसी और डैमेज लीड का स्पीकर निकाल सकते हैं। कुछ इस तरीके से हमें उस डैमेज लीड का स्पीकर लेना है, उसे इस तरीके से करना है। उसके बाद यहाँ से उसे खोल लेना है। यहाँ पर हमें एक स्पीकर मिलेगा तो हमें सिंपली करना कुछ नहीं है, इस स्पीकर के बाद सोल्डरिंग कर लेना है। तो चलिए डीसोल्डरिंग करते हैं। तो मैंने इसे डीसोल्डरिंग कर लिया है। आप देख सकते हैं हमें इन दो टर्मिनल में जोड़नी है वायर। तो हमें इन दोनों वायर को इसमें सोल्डरिंग कर देना है। ये पहले वाला वायर और इस वाले टर्मिनल में हमें सोल्डरिंग कर देनी है। बाकी यहाँ पर दो रखा है कि कौन सा वायर किससे कनेक्ट है। ये जो सबसे ऊपर वाले दो हैं तो ये एक दूसरे से कनेक्ट हैं और ये नीचे वाले ये इन दोनों से कनेक्ट हैं। आप किसी में भी दो टर्मिनल जोड़ सकते हैं। तो चलिए हमें यहाँ पर सोल्डरिंग कर देनी है। जिसमें वो रेड वायर लगा होगा तो उसमें हमें ये गोल्डन वाला करना है सोल्डरिंग और ब्लू वाले में दूसरा। ओके चलिए सोल्डरिंग करते हैं। तो हमने यहाँ पर इन दो वायर को सोल्डरिंग कर लिया है। आप देख सकते हैं कि मैंने कहाँ पर सोल्डरिंग करी है। तो इसके बाद हमें उस स्पीकर को वापस से वैसे ही एडजस्ट कर देना है उसी में। हमारा ये वाला स्पीकर इसमें नहीं आ रहा है तो हमें फिर से वही स्पीकर लगाना पड़ेगा जो इस स्पीकर का। उसके बाद अगर इसके आगे का आपका कवर हो जाता है तो आप जैक वाले स्पीकर का आप इस तरीके